ठीक हो हैरियत है से ठीक है जी तुस दो तर सलाम दे सो ना भी अगले एरिया नहीं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो खुशबाश हो सो अल्लाह ताला ने इज़्ज़ो अमान ही जसो जिथे भी हो सो अपनी ज़िंदगी ऐसा अंदाज में गुजारने हो। जी कश्मीरी व्लागर हाजिर है एक नया व्लाग की तुसानी खिदमत विच कश्मीरी व्लागर ने तरफों मेज़बान मोहम्मद इरफान सफ़ीर क्या हो जाए हुनी शॉर्ट कट भाई हुनी सफ़ीर अहमद आहिर खाली सफ़ीर आया बड़े गुज़िश्ता दो व्लॉग तक के बिलखसूस आखिरी व्लॉग सा सना मज़े ना व्लॉग सा और इरफान भाई क्या फैमिली ना रिएक्शन आ उस खुशी तो बाद पापे खुशी तो बाद से पता क्या रिएक्शन हो खुशी सब तो मेन चीज़ खुशी है नहीं असा तो ये हाली हने खुश होए हो सुन लेकिन तुसा क्या बोलना कि किस किस तरह ने जारी करी फैमिली क्या बनी इंग्लैंड क्या बने बाकी दो सबब क्या बने माड़ा जो कम मैंने थोड़े जे स्लो ठीक है ये मेरे को तकरीबन 1 साल हो गया सा इरादा बनाया कि मैं गड्डी किन्नी 6 महीने हो गए मैं गड्डी लोनी ठीक है लेकिन दे ना शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जे ना तू कंपया तक मिल तक पहुंचाया ज़ाहिर है उन्हें शुक्र ही पड़े ना कि चलो चाहिए किंदी हर काम में तो लेट नहीं असल चीज़ ये नहीं है हर बंदे नहीं काम सोचना मैं ना लेट हो जाए नो प्रॉब्लम लेकिन जो चीज़ ही वो ठीक होनी चाहिए ठीक है तो फिर बाकी है कि तुम्हें पता कि इस तरह नहीं कि एक खुशी लभनी है फिर बंदा खुशी बनाना भी है जिस तरह सेलिब्रेट कर किस तरह सेलिब्रेट हुई पापे आग देड़ा होया सारा नहीं वो तो चलो नाले से ना और क्या किस तरह सेलिब्रेट कर सो तकड़े ना पापे सारी आज क्या इरादा है आज पहले पापे मोटरसाइकिल ने टंगया वा सामान साजो सामान वैसे ही कोई एक और मसला बन गया नंबर ना रोला बन पहले उन सा गड्डी देने से अगला बंदा कापी देना सर ठीक है पाई जाए ना उन तो सन चीज है जड़ा खरीद सी जड़ा वो खरीद सी अगले ने जड़ी नंबर आ वो उसने आया जिसने कोई गड्डी है जा खरीद सी अपना नंबर अपने पास उन्हें अपना नवा नंबर लवासन फिर ए जाए ना हो के मुफ्त ना चुनाया बिल्कुल तो लेके चलो जी जारी गल ये मामला छोटे छोटे लगे रहने बाकी है कि जुल्ले ये वाली प्लेट जी है ये वापस कर सन तो नैक्सट जी प्लेट ही उसने हमारे नाल कोई मामला हो सन तो उस तो बाद फिर इंशाल्लाह तुसें आहिस्ता आहिस्ता दसने रहना कि अज ना व्लॉग कुत्थै जियां जासी और एंड पर क्या कुछ होने भैनों के भराओ आई गया तुसें आने सो शायद किसी शोरूम पर जासन लेकिन नहीं किताबों की दुकानों पर गड्डियां ने मामला बहुत बड़े डीलर जी इन्होंने ना वाकई जड़ा नहीं बिल्कुल सो एक तो गड्डियां का काम आई क्या सामने यूनीफॉर्म सेंटर हैं ये दो इन्होंने मौजूदा दौर ने जड़ियाँ नवीं डीलां ये चली रही तो जुल्ले अंदर तो ये मामलात करने हैं अस्सलाम वालेकुम चाचा ठीक हो हैरियत है कार साहब अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है ठीक हो हैरियत है तुम क्या बनाया कुछ वेले दाढ़ी बधाई किन्ने हो कुछ वेले मुल्क कटाई उड़ने हो तब्दीलियां आने रहनी हो क्या वजह और सुनाओ सर चाचे ने मोटरसाइकिल में लगना है खुलता हुआ कुछ है त्रै कड़े चाचा ठीक हो गया ये बनाई गया जिससे चाचे भया है कि त्रै बंदे तो इतों कौन वो किधर गए हुए हैं त्रै गड्डियां गए हुए लेकिन इतने मौजूद हैं फैसल भाई भाई अस्सलाम वालेकुम हैरियत है तुम सुनाओ हैरियत है से ठीक है ना चक्कर मारे ने बस हुण लगने रसन चक्कर अस्सलाम वालेकुम ठीक हो हैरियत है धनियाली कदों बार कट सो कदों ठीक है प्रश्न मेहमान बहु है ना जी उन्होंने गौरी साहब की तबीयत खराब है मैं भी स्टेटस तक क्या था मैं मैसेज किया था क्या है लब्बा था मैं इतनी खराब नहीं बुखार है या कोर खराब भी है वैसे कोई
नाजुक हुई भी। तो और सुनाओ, अल्हम्दुलिल्लाह कैसी जा ठीक रही है आपकी ठाक लाइफ? अल्हम्दुलिल्लाह जी शुक्र मौलाना। तुसां सनाओ असां आए पसीना पसीना होए सो वाहिद मिशा का यूट्यूबर है जेड़े थोड़े जे इन्हां मामलात च शामिल हो। बैडमिंटन कहना चाहिए कि भी फोन पर अपना स्क्रीन तक की सही वेट होगी जी जाना। चलो हेल्थ थोड़ी बहुत जरूरी है। बिल्कुल असां भापे कुछ दौर सोचा था, याद ने साको नवाज कश्मीरी साहब सोचा था यूट्यूबर आपस में जाने कोई मैच कराया जाए, क्रिकेट मैच कराया जाए। अरे उत्था ही नहीं होना चाहिए शुगर मेले ने तौर पर नहीं। प्रैक्टिस जरूरी है, पहले प्रैक्टिस करनी चाहिए। चलो कड़ा सामने वाला प्रैक्टिस की भी होनी, दो ही कह जाइए ना। जी जी करो चाचे की चाचा सब अंपायर होने चाहिए। हाँ वो अंपायर जेडे नहीं पाकिस्तान इंडिया मैच जो अंपायर सा घड़ी घड़ी और दी उड़ना सा बिल्कुल हुआ ही है हुआ ही है। चाचा हमारे पत्रिया ये खास है, कौन ठीक नहीं इस गिलास आउट दिता जाए। चलो सो और सुनाओ दानियाल साहब ठीक करना सीरियसली कदों तक ठीक है ज्वाइन कर सन वो पहले दे अस्पताल से ना जी कौन लगी ना वीडियो वैसे चेंज होगा पता नहीं यार, थकावट हो रही है। नहीं वो 2 दिन होगी से उस गला की जो पहले दिन आए ना उस दिन हॉस्पिटल से। A few moments later. पहुंचे हैं डडियाल और काफ़ी ज़्यादा बहस मुबासे तो बाद फिर डिसाइड होया होटल चौका आखिरी दफ़ा भी साना अच्छा इतफाक होया सा ना ले होंडी उस उत्थे भी ते अज साना अच्छा होया जी कामरान होटल पर ते नाल साढ़े टीम मौजूद है जी चंद दड़े पहले नज़र आई सी भावे तुसां तो चलो जाने पहचाने होना नाल मुबीन भाई मौजूद है भावे अस्सलाम वालेकुम ठीक हो हैरियत है से ठीक है तो कौन आने दोस्तों ही खिलाओ तो अल्लाह ताला तुसां की मुड़ी कोई ना कोई वसीला बनाना तो को उस दिन मामलात होए तो अज साढ़े एक और दोस्त है उन्हें आया कि मैं सहावत दसना है भावे अस्सलाम वालेकुम ठीक हो हैरियत है से ठीक है जी तुसा दो तर सलाम दे सो ना क्या कहता कौन उधरों इधर तो हूँ अगर इधरों पढ़ना पे मिगी नजर रखना पे इधरों आसामी बड़ी है सीनियर बंदे हो ठीक है तो मैं इंशाल्लाह 12 साल तो बाद सर इन्हें फोन करिया है सब बता रहे अच्छा ते असल को बता रहे हैं ये तुसा आया सा ना सिफारिश इधरों से इंग्लैंड ब्रिटिश इन्हों ने फोन बुलाया मिकी डन है जी के बता रहे डन है ये वाले मैंने आखा कि ये फोन पहले इशारा कोई नहीं आने दरमियाने लिंक जरूरी है ना फिर जारी करे जिन्हों लिंक पे आया सिफारिश कही है तो मामलात होई है पापे पौंड जो भी करना पौंड करना मलका पौंडा तो मेरी गल याद आई हाँ जी कदे इरफान साहब ने ड्रॉप करने ते गे को रख गया खुदा है कोसा भी अगले एरिया च इस पर नहीं एक मिनट अच्छा पापे जे मैं से करूं चाहे वाला मैं कार छोड़ने का छोड़ना इधर बच्चे या करूं चाहे मैं कार जरूरी नहीं मेरा पता नहीं मजबूरी नहीं होनी जितना का गल बने है ना इरफान साहब की असा ग्रास से नहीं फोन प्लीज पहले मैं सोच रहा था गल कड़िया हूँ मैं पूछ गया देश का कि कोई करूँ पिक एंड ड्रॉप नहीं देना ब्रिटा की देनी नहीं पहले मैं सोच रहा था गल कड़ी थी जी एक लाइन देनी से के साथ था ये ऊपर आया तो बस हाँ ये गल ही जी ये गल अल्लाह साढ़े नाल भी जड़ा नहीं रही जी मोहब्बत यानी कायम दायम फरमाए बाकी है कि खाना आई गया इस इंतजार ना करवाना जी खाना शुरू करना है फल होगी बर्खास्त सो निकले आहिस्ता आहिस्ता हमजा भाई थैंक यू सो मच अल्लाह मजीद सही तरक्कियां देन अली भाई की बना सारे ना इन्हें मुबीन साहब ना भी शुक्रिया जारी करी इन्हें आए सिफारिश भाई ने तो मामलात हो गए बाकी भैनों पर हूँ जुले नीचे निकले कर वाली साइड